ये लड़की हैरान रह गई जब उसने देखा कि उसका डॉगी अचानक से माँ बिल्ली के पास गया और बड़े प्यार से उसके एक बच्चे को उठा कर ले आया। लड़की ने डॉगी से बच्चे को नीचे रखने को कहा, मगर वो उसे छोड़ने से इनकार कर दिया। लेकिन लड़की तब हैरान रह गई जब डॉगी दोबारा माँ बिल्ली के पास गया और दूसरे बच्चे को उठाकर उसे अपने बिस्तर पर ले आया, जहाँ उसके 2 पपीज पहले से ही आराम कर रहे थे। तब लड़की समझ गई कि डॉगी बस माँ बिल्ली को थोड़ा ब्रेक देना चाहती है ताकि वो आराम कर ले और तब तक वो खुद इन नन्हे बच्चों की देखभाल कर सके।